आज हमारे किचन में बनने जा रही है मखमली हांडी, जिसकी मैं रेसिपी आपको बता रही हूँ। ये आधा किलो बोनलेस है, ये छोटी छोटी बोटियाँ मेरी, और एक प्याज है, 4 अदरक टमाटर है, आधा नींबू है, 4 से 5 हरी मिर्ची हैं, और ये लहसुन के कुछ जवे हैं छिले हुए, और एक क्रीम का पैकेट है, और एक प्याली तेल है। सबसे पहले मैं प्याज टमाटर लहसुन को जूसर कर लूँगी। प्याज टमाटर और लहसुन मैंने जूसर कर लिया है, अब मैं इसमें डाल रही हूँ। अब मैं इसमें तेल शामिल कर रही हूँ एक प्याली। इसको अच्छी तरीके से मैं भून लूँगी। इसका ऊपर आ गई, ये भून गया। अब मैं इसमें 1 चाय का चम्मच नमक शामिल कर रही हूँ। एक चम्मच पिसी हुई मिर्ची, 1 चाय का चम्मच पिसा हुआ धनिया, दो 3 मिनट तक मैं और भूनूंगी। मसाला हमारा भून गया, मैं बोनलेस इसमें शामिल कर रही हूँ। जूसर मैंने जो किया था ना, इसी में मैं थोड़ा पानी शामिल करके ये डाल दी। अब इसी पानी में ये गल जाएगा। हमारा कुछ हो गया है, और मेरा चिकन भी हमारा गल गया है। अब इसमें मैं काली मिर्चें, अब मैं इसमें काली मिर्चें शामिल करूँगी, और ये वैसे भी भूनने पे आ गया है, आप देख सकते हैं। आधी चाय की चम्मच काली मिर्चें, कर दी हैं। अब मैं इसमें क्रीम शामिल कर रही हूँ, 2 चम्मच। क्रीम डालते वक्त चूल्हा में बिल्कुल स्लो रख दूँगी, 5 सेकंड बस इसको रखूँगी चूल्हे पे, मैं बंद कर दूँगी चूल्हा को। 5 सेकंड के लिए मैं इसको ढक के रखूँगी, बिल्कुल स्लो आंच पे। सालन हमारा बन गया है। मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। बहुत अच्छा बना है। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, बहुत मज़े की बनती है ये रेसिपी। और कल मैंने कावे की भी रेसिपी दी थी, आपने ट्राई करी या नहीं करी, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और ये बनाओ तो इसका भी ज़रूर मुझे बताना। अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।